अस्सलाम वालेकुम। FSD फूडीज़ यूट्यूब चैनल पर आपको एक और बार खुशामदीद कहते हैं। और आज एक और व्लॉग है, व्लॉग नंबर 3 है। और आज हम आए हैं बहरिया ऑर्चर्ड। एक दो हफ्तों से व्लॉग नहीं आ पा रहा था आपके भाई का, वो इस वजह से कि आपका भाई थोड़ा सा बीमार था। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह आपका भाई ठीक ठाक है, तो सोचा एक और व्लॉग शूट करते हैं। और यहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छी ग्रीनरी है, बहुत से अच्छे नेचर की व्यूज़ हैं, वो भी मैंने कैप्चर किए हैं। और उसके अलावा आज हम एक और फास्ट फूड का जो है वो फूड ट्राई करेंगे। बड़ा बेहतरीन फूड है और बड़ा बेहतरीन वो बनाते हैं, तो आज हम आपको वहाँ लेकर चलते हैं। तो चलें। जी अस्सलाम वालेकुम। और अब हम अरीना के बिल्कुल फ्रंट पर खड़े हैं, जो अरीना सिनेमा है बहरिया ऑर्चर्ड का। और आप जैसे कि आपको पता है आजकल लाहौर में बहुत ज़्यादा फॉग है, बहुत ज़्यादा आलूदगी हो चुकी है और लाहौर भी दुनिया में टॉप पर आ चुका है आलूदा शहरों के बीच में। और मैं अपने सारे जो देखने वाले हैं, जो मेरे भाई हैं, सब उनको मैं यही कहूँगा कि अपनी जो है थोड़ी हिफाजत करें, मास्क पहने और आंखों को बार बार धोएं। ये हमारे लिए, हमारी सेहत के लिए अच्छा होगा। तो आएँ अब चलते हैं हम स्टार्टर फूड पॉइंट पर, तो मैं आपको लेके चलता हूँ, चलें। अस्सलाम वालेकुम वसीम भाई। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है वसीम भाई, ठीक ठाक है? शुक्र भाई, ठीक ठाक। आप सुनाएं? शुक्र है अल्लाह का, ठीक ठाक। वसीम भाई ये आप सैलड बना रहे हैं इस वक्त शवारमे वगैरह के लिए? माशाल्लाह। अभी मेरे ख्याल आपने सेटअप अभी स्टार्ट किया है इधर। तो वसीम भाई आपके पास क्या क्या होता है? मेरे पास शवारमा है, अंडा शामी है, जिंगर है, पराठा रोल है, जी जिंगर शवारमा है। माशाल्लाह काफ़ी वैरायटी है। और आपकी स्पेशलिटी तो जहाँ तक मैंने सुनी है वो अंडा शामी बर्गर है। ये ऐसे ही अंडा शामी। तो वो बड़ा ज़बरदस्त आप बनाते हैं, एक गोल जो बन होता है उसके अंदर वो ऑमलेट बनाकर और वो बनाते हैं, ऐसे ही, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और इसके अलावा एक डबल अंडे वाला शामी भी बनाते हैं आप। ये तो आज फिर आप हमें खिलाते हैं? जी ज़रूर। चलें जी, हम आपके हाथ का जो है शामी बर्गर और वो ट्राई करते हैं और अपने व्यूवर्स को बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। बल्कि मुझे तो पता ही है वो टेस्ट कैसा है, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है। और काफ़ी आप माशाल्लाह फेमस भी हैं बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर, लोग होम डिलीवरीज भी करवाते हैं आपसे। ये करवाते हैं माशाल्लाह ज़बरदस्त। चलें जी, हम ट्राई करते हैं वसीम भाई के हाथ का बर्गर। ओके जी।
चलिए जी, अब ट्राई करते हैं कैसा है मायोनीज़ के साथ और केचप के साथ कैसा बना है। बहुत ज़बरदस्त, आउटस्टैंडिंग टेस्ट है और बड़ा सॉफ्ट सा टेस्ट है इसका। ऐसा है कि किसी के गले को भी इफ़ेक्ट नहीं करेगा, किसी की सेहत को भी इफ़ेक्ट नहीं करेगा। बड़ा ज़बरदस्त, बच्चे भी खा सकते हैं, बूढ़े भी खा सकते हैं। बड़ा ज़बरदस्त टेस्ट है। आप आएँ यहाँ पे बैरिया ऑर्चर्ड में, अरीना सिनेमा जो है इसकी फ्रंट साइड पे बिल्कुल स्टार्टर फूड पॉइंट है। आएँ, आप ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। चलें जी, अब हम खाते हैं जी। तो अब हम खा चुके हैं। हम जो खाने आए थे डबल शामी अंडा बर्गर जो है, और उसके अलावा अपना ऑमलेट बर्गर है। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त टेस्ट है। तो हम पहले भी खा चुके हैं, लेकिन आज हमें कुछ ज़्यादा अच्छा लगा है क्योंकि हमने अपने व्यूवर्स को भी दिखाया है कि किस तरह बनता है ये, और इसका टेस्ट कैसा है ये भी आपको बताया, और थोड़ी सी हमने आपको जो बैरिया ऑर्चर्ड है उसकी सैर भी करवाई है। तो आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा है। तो मेरे साथ उसामा भाई भी हैं, उनसे भी पूछते हैं इनको कैसा लगा ये टेस्ट। उसामा भाई, आप भी बताएं कैसा लगा आपको। अस्सलाम वालेकुम। बहुत अच्छा लगा। यहाँ पर आया और भाई ने मुझे दावत दी थी और यहाँ पे आके खाया, तो बहुत अच्छा टेस्ट था और बहुत ही मियारी जो चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल की गई हैं। तो थैंक यू वेरी मच सर। और इकोनॉमिकली बहुत ठीक है और रेट भी इनका मुनासिब है और चीज़ भी बहुत अच्छी है। तो आप आएँ, आप खाएँ यहाँ से, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।